I think a very, very good evening to everybody here. Thank you for the warm welcome. I think each one of us, each guest that has come here has felt special because of the kind of love, the kind of adulation we got here. Thank you very much. Ajiji, CWC, unbelievable, a 40-year journey from a humble background, you know, to creating an institution like this. I honestly believe that what a block of marble is to a sculptor is what education is to the soul. You know, if you have the right kind of education, there's nothing in this world that you cannot achieve. Buddhi ki shastra wo shastra hai jo aap se koi chheen nahi sakta. Aur isliye sabse important yahi baat hai ki bachchon ko apne aap ko educate karna bahut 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 zaruri hai. Maa baap ko ye yaad rakhna zaruri hai ki bachche sirf सुन के सीखते नहीं है वो देख कर सीखते हैं तो जिस तरीके का बर्ताव हमारा हमारे घर में होगा वैसे ही बच्चे सीखेंगे और करेंगे और हर माँ बाप की ये ड्यूटी बनती है फर्ज बनता है कि अपने बच्चों को जितना भी वो एजुकेट कर सके वो उन्हें एजुकेट करना चाहिए तो CWC कंग्रेचुलेशंस फॉर डूइंग एन अमेजिंग जॉब अजय जी आई नो लॉट ऑफ वर्ड्स हैव बीन सेड अबाउट यू बट आई थिंक Somewhere down the line, this is more CSR and an NGO that you're running, educating children. Shabnam ji, I've only known her as my producer, but today I realized that she's been a part of this entire journey. Congratulations. I think what a move. I mean, we miss you in the industry, but I think there's no better industry here. Honorable MT Shri Gajanand Kirtikar ji, thank you very much for being here. Lots of love. Bharati ji, for all the great work that you're doing in this area, God bless, and we are always there for any good work that you'll do. Thank you. और जाने से पहले एक बात जरूर कहूँगा कि मैं तुम्हें भूल जाऊँ ये हो नहीं सकता. और तुम मुझे भूल जाओ ये मैं होने नहीं दूँगा. अब बच्चे हमारे हैं और हमेशा रहेंगे. Thank you. ये धरती मेरी माँ साहब जी. अगर कोई उसे गाली दी और उसके बारे में खराब किया या कहा तो अगला अंत क्या होगा. जय हिंद, जय महाराष्ट्र, लॉट्स ऑफ लव. थैंक यू सर. आई स्टिल वांट टू नो वन थिंग, हाउ हैव यू मैनेज टू कीप योरसेल्फ सो फिट, सो फिट. आई थिंक इज अ सुपर फिट गाय. हाउ हैव यू मैनेज, व्हाट आर यू ईटिंग, हम सबको जानना है भैया. यहां पर देखिए, आई एम अ वेरी यंग बॉय, आई एम ओनली 59 इयर्स ओल्ड. So 59 तो जवानी की फूट होती है, 60 साल में तो आदमी जवान होता है यार. अक्ल और दिमाग और मसल दोनों होते हैं. एब्सोल्युटली. तो वरना सिर्फ मसल होता है तो अक्ल नहीं होती है, तो धीरे धीरे सब कुछ साथ में बढ़ता है. बट आई थिंक हेल्दी लिविंग, खुश रहता हूँ, हमेशा खुश रहता हूँ. मेरे बचपन के दोस्त जो मेरे किंडरगार्टन से मेरे साथ थे, आज भी मेरे साथ हैं, मेरे दोस्त हैं. तो आई थिंक जिस तरीके के कंपनी आप रखते हैं, जिस तरीके लोगों के से आप जुड़ते हैं, उस पर डिपेंड होता है. लेकिन जैसे हेल्दी बॉडी ब्रीड्स हेल्दी माइंड, तो एजुकेशन के साथ साथ फिजिकल एजुकेशन भी बहुत जरूरी है. Fantastic. Thank you. Love you all. God bless. Thank you again, sir. Lovely having you here. And I hope you're enjoying the show. Are you loving the fact that there's... Yeah, I must mention, you know, the girls who performed, the children who performed here were extraordinary. It could be one of the film sets. Krishna, as a matter of fact, the first thing he said, "Ki na yaar, bahut acha kiya ye log." Costumes were extraordinary, lighting was extraordinary, the performance was extraordinary. So God bless the kids. Aur industry ke liye bhi bahut sare din yahan se bhi aayenge. So God bless you all. Thank you. Basta mera sar nahi. Mera padre Italia nu scanam fettuccini pasta. Mera madre India nu scanam sevagna pasta. Mera sister Chinese us kanam noodle pasta aur main is khandan ka aakhri pasta. Mama, I'm a joking. Thank you bhai, thank you for all the love. Lekin bachcha party, aap log bade khush naseeb ho yaar. Ye to best school in the world hai. Absolutely. Annual day dekha hai humne, ye annual day hai. मुझे तो लगता है इधर फिल्म फेयर अवार्ड हो रहा है. Absolutely. इतने एक्टर आने वाले हैं. हमारी सोनाली बेंद्रे जी भी है इधर. बट कसम से एक कॉल साहब, धन्यवाद, आपने मुझे बुलाया, बहुत बहुत मुबारक हो. बिकॉज आई थिंक वर्ल्ड का सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होता है एजुकेशन, और आपने ये कह
क्या बोले ठेका लिया कि यू आर गोइंग टू एजुकेट इंडिया एंड दैट इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग अ बिग राउंड ऑफ अप्लॉज आई थिंक इट इज द एजुकेशनिस्ट हु टेक्स इंडिया एंड द वर्ल्ड फॉरवर्ड कंग्रेचुलेशन सर तो आप लोग के पास स्कूल भी है कॉलेज भी है आई थिंक एवरीथिंग अंडर वन रूफ आई वॉज नॉट दैट लकी एंटरटेनमेंट भी है करेक्ट करेक्ट एंटरटेनमेंट इनफैक्ट मेरे मम्मी डैडी दोनों डॉक्टर थे और मैं पढ़ाई में इतना एक्सपर्ट था कि मेरे को स्पेशल डिग्री मिली थी MBBS मैट्रिक में बार बार फेल आई एम जोकिंग मैं हर क्लास में 2 साल रहता था बट मैं बच्चों को ये कहना चाहता हूं कि खेलोगे कूदोगे तो बनोगे कामयाब पढ़ोगे लिखोगे तो शायद होगे खराब आई एम जोकिंग देखो भाई पढ़ो लिखो लेकिन खेलना कूदना बहुत इंपॉर्टेंट है एंड यू नो एवरीवन वांट्स टू डू थिंग्स इन लाइफ पेरेंट्स से भी बहुत प्रेशर होती है सोसाइटी से प्रेशर होता है कि मुझे ये बनना है वो बनना है बट लिसन टू योर हार्ट एंड यू आर लकी यू हैव सच अ गुड स्कूल सच गुड सपोर्ट आई एम श्योर ऑल द किड्स आउट हियर आर गोइंग टू बी जीनियसेस एंड आर गोइंग टू डू वेरी वेल इन लाइफ थैंक यू Thank you so much and Mamma Mia! Mamma Mia, एक डायलॉग हो जाए. Very fantastic. एक मिनट मेरा फोन आ रहा है. एक मिनट मेरा फोन आ रहा है. सर अभी बात कर लेते हैं सर. मुझे एक बड़ा एक्टर है सर. सर अनन्या है सर. अनन्या है. फोन पे अनन्या है. अनन्या इस वक्त फिल्मफेयर अवार्ड के लिए गुवाहाटी में है. कल रात को मैं रेस्टोरेंट में आखिरी पास्ता खाया. अभी वो आखिरी पास्ता निकलने का रास्ता ढूंढता है I'm joking. मैं बच्चा लोग क्या ना मेरा बेटी इस वक्त गुवाहाटी में अनन्या पांडे और मैं भी अभी फ्लाइट पकड़ के जा रहा हूँ वहां फिल्म फेयर अवार्ड चालू है लेकिन वहां जाके सबको बोलने वाला हूँ कि मैंने बेटर फंक्शन अटेंड करके आया हूँ सो गॉड ब्लेस एंड कॉल साहब अगेन कंग्रेचुलेशन सपना ब्यूटी पार्लर की ओनर बताइए जोर से कृष्णा सबसे पहले बता तेरे को कौन कौन सा मैसेज चाहिए हाँ यार कमाल है अभी लोग कृष्णा भी बोलते हैं सपना भी बोलते हैं खैर CWC एक बार अपने लिए जोरदार तालियां हो जाए सो वंडरफुल टू बी हियर और अब सबसे ज्यादा तालियां अजय सर के लिए Sir, you're doing wonderful for the people in society. So happy to be here, sir. मैं लोगों को मसाज देता रहता हूँ आप थकावट होगी तो पर मेरे पास आइएगा सर इनके लिए कौन सा मसाज होगा सपना ब्यूटी पार्लर में कहाँ से कौन सा मसाज अजय सर के मेरे चक्कर है कि अजय सर मैं बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ मेरे मसाज आड़े टेढ़े होते हैं लेकिन फिर भी अगर मसाज देगी तो आपको हमारा एक मसाज है सर अफगान जलेबी मसाज इसमें क्या करते हैं हम लोग कस्टमर को तेल लगाते हैं और फिर 2 अफगानी को बुलाते हैं और वो अफगान इतना प्रेशर से मसाज करते हैं कि कस्टमर का जलेबी निकल जाता है खैर मेरी तो मसाज आड़ी टेढ़े थे खैर मैं अकेला नहीं आया हूँ मैं अभी हम लोग शूटिंग ही कर रहे थे मैं एक्चुअली कपिल को रोक कर आया हूँ स्टेज पे और राजीव ठाकुर को आपने देखा होगा राजीव के लिए एक बार जोरदार तालियां हो जाए हेलो इनको भी आपने देखा ये भी आता है कपिल शर्मा शो में काम मांगने कभी हम लोगों से देखा होगा आप लोगों ने देखो कपिल मेरा ना बचपन का दोस्त है बचपन का आप बताइए कि अगर किसी के बचपन के दोस्त से काम मांगना बुरी बात है मैं तो अपने दोस्त से काम मांगने जाता हूं लानत है उन लोगों पे जो मेरे दोस्त से काम मांग के हिट हुए इन्हें मेरी ये बकवास का ऐसा भी है जिसकी आदत है बट जो भी है ये सारे ना ये एक ही अमृतसर के एक ही लेन के भारती हो मेरे पार्टनर सुदेश जी के लिए एक बार जोरदार तालियां हो जाए वो हमारी जोड़ी पहले बड़ी अच्छी रही कृष्णा सुदेश की है ना आप लोग देखते थे कॉमेडी सर्कस हम लोगों का शो तो ठाकुर के बारे में एक ही चीज़ कहूँगा ये ऑल आर फ्रॉम अमृतसर सर तो बॉम्बे आया था तो 500 रुपये अपनी जेब में लेकर आया था और आज ऊपर वाले की दया से 30 से 40 करोड़ रुपए का कर्जा है इसके ऊपर सर मेरा फ्लैट देख 5 करोड़ का फ्लैट है तो हम लोग आए अमृतसर से हमें लगा 5 करोड़ मतलब घर में स्विमिंग पूल होगा मैं अंदर गया कहता खत्म हो गया तो मैंने कहा तूने 5 करोड़ लगाया कहां मेरे को बाथरूम में ले गया कहता इधर देख 70 लाख रुपए लगाए मैंने बाथरूम में
मैंने कहा इधर बैठ के तूने पराठे खाने हैं, फिर डालना तो गंदी है, 70 लाख कहाँ लगाया, कहता इधर देख पानी बाहर आता है ऑटोमेटिक, साबुन ऑटोमेटिक, कागज ऑटोमेटिक। मैंने कहा एक मिनट जोर भी लगाना वो भी ऑटोमेटिक। ये बकवास करता रहता। अच्छा आप लोगों ने मेरी वो फिल्म देखी थी, मैंने एंटरटेनमेंट की थी अक्षय के साथ करें, उसमें मैं आपको बता दूं कि उसमें पहले हम राजीव ठाकुर को भी लेने वाले थे, लेकिन इसकी डेट की प्रॉब्लम आ गई तो फिर हमने कुत्ते को ले लिया। हाँ तो ठीक है ना, जहाँ डायनासोर पहले साइन किया हुआ था बाद में कुत्ते का ही। मैं सच्ची बात कर ले, बेइज्जती कर ले। नहीं नहीं चलो, मैं देखता हूं तालियां कौन बजवाता है। नहीं नहीं फालतू की बातें नहीं करेंगे, लेकिन अभी अजय सर मुझे शबनम जी ने बताया कि जब ये स्कूल की शुरुआत हुई थी तो इसकी जो नींव है, तो जब आप लोगों ने पूजा की थी तो मेरे मामा आए हुए थे गोविंदा जी, और तो क्या बात है आपने मुझे सर 40 साल भर बुलाया। अच्छा पहले पूछो पैदा हुआ था ये 40 साल पहले। नहीं नहीं हाँ, लेकिन चलिए अच्छा नहीं नहीं सर, खैर मैंने मामा का नाम लिया है तो उनकी इससे अच्छी जोड़ी हमारे बॉलीवुड में नहीं हो सकती, मेरी भी फेवरेट करिश्मा कपूर जी, यहाँ पर उनके लिए जोरदार तालियां हो जाए। लव यू मैम, लव यू सो हैप्पी दैट यू आर हियर। और हम ज्यादा बकवास ना करते हैं, ज्यादा टाइम नहीं लेंगे मैं और राजीव। बट यू नो व्हाट, अगर आप लोगों की जुगलबंदी अगर खत्म चालू रहे बहुत अच्छा लग रहा है, मगर आपने जैसे आज गोविंदा जी का नाम लिया हुआ है, किसका हक बनता है गोविंदा के गाने के ऊपर डांस करने का? बिल्कुल बनता है। ऑलराइट आदर, सॉरी सो सॉरी अबाउट दिस। वेल नाउ you know there are so many students out there waiting to hear from you, waiting to probably know a little about how were you as a kid, how have you actually, like what is that whole magic in the song that you have? Good evening everyone, hi. Sunai nahi de raha hai mujhe, hi. It's such a pleasure to be here tonight to see all you wonderful children and parents, Ajay ji, Shabnam ji, Prashant ji, for inviting me here. बहुत अच्छा लग रहा है। And I think मैं बस ये कहना चाहूँगी कि as a child, जब से मैं बहुत छोटी थी मुझे पता था कि मुझे क्या बनना है, और इसीलिए नहीं कि मैं इस फैमिली से थी कि सब लोग यू नो एक्टर्स थे, बहुत महान कलाकार थे, but also because I believed in what I wanted to do, कि मुझे acting का शौक तो था ही और मैं ये family से आई, लेकिन I wanted to carry on my family legacy and I believed in myself. तो यही मैं कहना चाहूँगी to all you wonderful youngsters that education firstly is so important, so please continue your studies well. And always believe in yourself. Parents, let your children release their dreams. Talk to them, be with them, and share their dreams with them. That's just my little advice from me. Thank you so much. सबसे पहले सभी को नमस्कार, और हमारे जो यहाँ पर जो फर्स्ट रोड में बैठे हैं, सोनाली बिंद्रा जी, चिंकी पांडे जी और बहुत सारे गेस्ट, और हमारे साथ जो हमारे जिन्होंने यहाँ पर उन्होंने बुलाया है, अबे कौल जी, सभी का मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ यहाँ पर आने का। यहाँ पर आप लोगों ने बुलाया, बहुत अच्छा लग रहा है, और आप बहुत जो बच्चे स्पेशली बच्चे मेरे ज्यादा फैन होते हैं, तो मैं भी बहुत बड़ी फैन हूँ बच्ची हूँ मैं सब। थैंक यू मैम, थैंक यू। सो मैं सारे बच्चों को बताना चाहता हूँ कि भी आप बहुत लकी है जो यहाँ आप इस स्कूल पे पढ़ रहे हैं, इतनी अच्छी फैसिलिटी दी है अजय कौल ने और उनके पूरे स्टाफ ने। आप बहुत अच्छे लकी बच्चे हो, और आप खूब पढ़ाई करो, खूब मेहनत करो,
और अपने माता पिता का नाम रोशन करो, अपने स्कूल का नाम रोशन करो, अपने कंट्री का नाम रोशन करो। नंबर कम है तो कोई बात नहीं, लेकिन डिसिप्लिन पे कम नहीं होना चाहिए। तो बच्चों डिसिप्लिन बहुत जरूरी है। अगर आप कहीं भी किसी भी फील्ड पे जाते हैं पूरे वर्ल्ड में, तो आपको ये नहीं देखेंगे कि कितने नंबर से आप पास हुए थे, फर्स्ट आए थे या सेकंड आए थे। लेकिन अगर आप जब काम पे जाते हैं, अगर आप डिसिप्लिन से काम करते हैं, खूब मेहनत करते हैं, डेडिकेटेड रहते हैं, तो आपको हाथों हाथ लेंगे। कहीं भी फील्ड पे जाओ आप, अगर आप हिंदुस्तान पे जॉब करो चाहे कहीं भी जॉब करो, अगर आपके पास डिसिप्लिन है तो कुछ नहीं है। तो डिसिप्लिन बहुत जरूरी है और डिसिप्लिन को आप लोगों ने फॉलो करना है। और दूसरी बात यह कि भी अगर हमारे बहुत सारे हिंदुस्तान के बच्चे जो पढ़ाई में इतनी मेहनत करते हैं, बहुत अच्छी बात है, मेहनत करनी चाहिए, लेकिन मैं चाहूँगा कि बच्चों थोड़ा अपने सेहत के प्रति भी थोड़ा ध्यान रखना है। अगर सेहत अच्छी है तो सारे पढ़ाई भी तभी अच्छी लगेगी, अगर आपकी सेहत अच्छी नहीं है तो आपकी पढ़ाई भी मतलब वहाँ काम नहीं आएगी। तो मैं चाहूँगा कि आप जितने भी बच्चे हैं आप 24 घंटे में इंटरनेट पे मत लगे रहो। आप अपने जो 24 घंटे में से एक घंटा आप जरूर अपने खेलने कूदने के लिए, जो जैसे ग्राउंड पे चाहे जिम में, जो फिजिकली ताकि आपकी एक्सरसाइज होए, उसके लिए एक घंटा आपने जरूर निकालना है। आपका जो एक मेंटली भी आप बहुत स्ट्रांग होंगे, फिजिकली भी स्ट्रांग होंगे, तो उस पर भी ध्यान देना है आप लोगों ने। सो बहुत अच्छा लगा यहाँ पर आके। तो मैं अगेन अजय कौल जी का धन्यवाद करता हूँ, उन्होंने मेरे को यहाँ पर बुलाया और मौका दिया यहाँ पर आने का और आप लोगों से अच्छे आप लोगों से मिलने का, तो बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो मैं सभी का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। जय हिंद, जय भारत। थैंक यू सर, बहुत अच्छा लगा आपसे आप यहाँ पर आए। जोरदार तालियां खड़ी जी के लिए।